हेलो दोस्तों, आपके भी फ़ोन से इस स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है या इस स्पीकर से धीमा आवाज़ आ रहा है तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। आपको बताएंगे कैसे इसे ठीक कर सकते हैं। वीडियो में बने रहें, ध्यान से देखिए। ये स्पीकर या बैक स्पीकर से या ईयर स्पीकर से आपके साउंड नहीं आ रहा है या धीमा साउंड आ रहा है तो इसे कैसे सही करें। वीडियो को ध्यान से देखते रहे। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर देगा और फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप में भी लोगों के पास शेयर कर दीजिएगा, अपने फैमिली मेंबर, फ्रेंड्स के पास भी, ताकि इसे सही कर पाए। आपके फ़ोन में धीमा आवाज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल अपने फ़ोन में क्या करते हैं, कभी-कभी साउंड को यहाँ से ऑफ कर देते हैं, पूरा ये वॉल्यूम डाउन कर देते हैं। इस कारण से भी होता है। तो यहाँ पे आपको एक बार देख लेना, ये अगर साउंड इस प्रकार से पूरा बंद है, तो एक बार से इसे ऑन कर देना इस प्रकार से पूरे। अगर पूरे साउंड इस प्रकार से ऑन होने के बाद भी अगर साउंड नहीं आ रहा है या धीमा साउंड आ रहा है तो कैसे? अगर साउंड एकदम नहीं आ रहा है तो फिर यहाँ पे आपको आना है और यहाँ पे एक मूड होता है जो आपको देखना है, क्या ये मूड तो ऑन नहीं ना है। उस कारण भी आपके फोन में साउंड नहीं। यहाँ पे देखिए, डू नॉट डिस्टर्ब मूड, अगर डू नॉट डिस्टर्ब मूड ओपन है तो आपके साउंड, आपके फोन में प्रॉपर तरीके से कोई भी साउंड नहीं आएगा। इसे ऑन कर देना है, ठीक है। यहाँ पे ऑफ कर देना है, इसे ऑफ कर देना है। डी नॉट डिस्टर्ब मोड ऑफ कर दीजिएगा तो आपके फोन में साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। और फिर भी आपको फोन में धीमा साउंड आ रहा है या साउंड ही नहीं आ रहा तो यहाँ से कैसे चेक करें। तो देखिए, आपको क्रोम में आना है, यहाँ पे गूगल में, यहाँ पे गूगल में लिखना है स्पीकर, SPEAKER, स्पीकर क्लीनर, ठीक है। स्पीकर क्लीनर चेक करना है। उसको देखिए, फर्स्ट आ जाएगा फिक्स माई स्पीकर या फिक्स माई स्पीकर लिखिए स्पीकर क्लीनर, यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। कुछ इस प्रकार से क्लिक कीजिएगा और यहाँ से आ जाएगा। आपको यहाँ पे एक प्ले करना है, यहाँ पे बोलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो ये एक प्ले यहाँ पे देगा एक साउंड, जो यहाँ पे देखिए फोन नंबर मांग रहा है, ठीक है। देखिए किसी किसी में तो ये वेबसाइट आपको नहीं आना है, ये वेबसाइट अच्छा नहीं है, क्योंकि बिना आपको फोन नंबर दिए हुए इसे क्लीन करना है। तो यहाँ पे लिखिए, फिर से एक बार हम लिखते हैं, यहाँ पे देखिए SPWK स्पीकर, यहाँ पे क्लीनर, देखिए एक बार स्पीकर क्लीनर लिखते हैं। देखिए स्पीकर क्लीनर एक बार यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। इस पे हम क्लिक करते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से देखिए ये वेबसाइट आ रहा है। यहाँ पे नीचे में आपको आना और यहाँ पे देखिए स्पीकर, देखते रहिए, ध्यान से देखते रहिए, स्पीकर साउंड, यहाँ पे देखिए माई फिक्स माई स्पीकर, यहाँ पे देखिए अभी आ जाएगा साउंड, यहाँ पे आ गया। अभी यहाँ पे आपको क्लिक करना, कुछ इस प्रकार से साउंड ये देगा। अब देखिए ये वाला आपको, देखिए यहाँ पे ये लिखिएगा फिक्स माई स्पीकर साउंड, ठीक है। तो ये वाला वेबसाइट आएगा, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे जितने वैल्यूम में, हाई वैल्यूम में, यहाँ पे इस प्रकार से क्लिक करके इस तरह साउंड आएगा। इसे चेक कर सकते हैं आखिर स्पीकर, देखिए अभी यानी मेरा स्पीकर काम कर रहा है, ठीक है ना। लेकिन मेरे साउंड क्यों नहीं आ रहे थे, क्योंकि मैंने ये साउंड को ऑफ हो गया था, यहाँ से डी नॉट डिस्टर्ब मोड हो गया था। तो इसीलिए इस वेबसाइट को देखिए, यहाँ से इस वेबसाइट में माई फिक्स स्पीकर पे आपको यहाँ से इसे सही कर लेना। उसके बाद भी देखिए धीमा साउंड आ रहा है, आपका स्पीकर तो सही है लेकिन धीमा साउंड आ रहा है। तो क्या करना, आपको एक पतला सा आपको सुई टाइप का एक लेना है, थोड़ा सा यहाँ पे क्लीन कर देना है। यहाँ पे तो कपड़ा रहता है, इससे यहाँ पे डस्ट चले जाते हैं, उससे आपकी स्पीकर की साउंड में आने में साउंड प्रॉब्लम्स होती है। थोड़ा सा ये क्लीन कर दीजिएगा, पूरा आपका साउंड बेहतरीन तरीके से आना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद से और आपका साउंड नहीं भी आ रहा है, मतलब और धीमे ही आ रहा है, तो यहाँ पे सेटिंग में जाइए। एक बार सेटिंग में जाने पर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे साउंड वाइब्रेशन, यहाँ पे सारा ये सेटिंग है। यहाँ पे जाके वॉल्यूम एडजस्ट वाले में, यहाँ पे जाके देखिए कोई साउंड तो एडजस्ट आपने नहीं कर दिया है ना, मतलब कि इतना ही आपको साउंड चाहिए। तो यहाँ से भी दिक्कत होता है, कोई एडजस्ट कर देता है कि हमें 20% ही साउंड चाहिए, तो 20% से ज़्यादा नहीं देता। तो यहाँ पे एडजस्ट में भी आके आपको चेक कर लेना है। फिर यहाँ पे डी नॉट डिस्टर्ब मोड चेक कर लेना, क्या ये तो आपने ऑन नहीं कर दिया। अगर ये ऑन कर देंगे तो फिर कोई भी साउंड आपके नहीं आएगा, कितना भी स्पीकर सही हो कोई भी साउंड नहीं आएगा। इसे भी आसानी से आप इसको चेक कर सकते हैं, डी नॉट डिस्टर्ब मोड ऑन किया है कि नहीं। उसके बाद इस प्रकार से आप साउंड को यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो ये करने के बाद ऑटोमेटिक आपका साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। भैया ये जो साउंड है ना आपका बजना स्टार्ट हो, देखिए यहाँ पे बज रहा है, ये स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। पूरा हम नहीं बजा रहे क्योंकि यहाँ पे कॉपीराइट आने का भी दिक्कत है। तो आपको यहाँ पे क्लीन से ही पता चल जाएगा आपका स्पीकर सही है या नहीं है। देखिए यहाँ पे फिक्स माई स्पीकर आपको लिखना है, FIX फिक्स माई SP स्पीकर, फिक्स माई स्पीकर। देखिए ये साइड आ जाएगा फिक्स माई स्पीकर,
यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है, फिक्स माई स्पीकर, और यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करना है। कितना भी आपका डी नॉट डिस्टर्ब मोड में भी रहे ये साउंड बजेगा। तो समझिए आपका स्पीकर सही है और धीमा साउंड आ रहा है, तो इससे हल्का सा यहाँ पे लकड़ी ये पतला थोड़ा सा यहाँ पे सुई टाइप का होगा या पिन टाइप का, तो उस थोड़ा सा यहाँ पे इस प्रकार से क्लीन कर दीजिए। उसके बाद देखिए आपका पहले वाला जो साउंड ओरिजिनल क्वालिटी का फोन का साउंड था वो आने लगा। थोड़ा सा ये वाला स्टार्ट एक बार करके चेक कर लीजिए, इस प्रकार देखिए साउंड आ रहा है ये वाला भी। देखिए इस प्रकार से इस 740 Hz यहाँ पे इसको बजाइए, ठीक है, देख रहे हैं कितना स्पीड बज रहा है और ये हाई क्वालिटी में आपके साउंड को निकाल रहा है, ताकि इससे पता चल जा रहा है कि आपका स्पीकर सही है। तो ऐसे आप आसानी से फिक्स माई स्पीकर लिख के अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। और फिर क्लीनर स्पीकर लिखिएगा तो फिर उसमें मोबाइल नंबर ये सारा डालना पड़ेगा, डायरेक्ट लिखिए फिक्स माई स्पीकर और ये वाला वेबसाइट पे आ जाएगा और आसानी से यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। अपने साउंड को चेक करते हैं, अपने स्पीकर को चेक कर सकते हैं क्या स्पीकर में दिक्कत है, तो आप स्पीकर को चेंज करें। अगर स्पीकर में दिक्कत नहीं है तो आप यहाँ से थोड़ा सा क्लीन कर दे, पूरा साउंड आने लगेगा भैया। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं भैया। और यहाँ पे डी नॉट डिस्टर्ब मोड भी देख लीजिए कि अगर कुछ भी आपका हुआ नहीं है, पानी वानी कुछ भी नहीं गया है या कचड़ा भी नहीं गया है, तो डी नॉट डिस्टर्ब मोड ऑन हो जाता है, तो ये प्रॉब्लम्स आती है, तो इसे ऑफ कर ले, ठीक है। 100% सॉल्व यहाँ से भी कर सकते हैं। और यहाँ पे आप जाइएगा, फिर सेटिंग में यहाँ पे जाइएगा, देखिए सेटिंग में जाइएगा तो यहाँ पे देखिए सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे एक रिंग टोन सेट करना था साउंड वाला, इसी में रहता है डी नॉट डिस्टर्ब मोड। यहाँ पे इसे ऑफ कर दीजिए, इसे जाके देखिए ऑफ कीजिए, ऑन होगा तो तब आपका साउंड का प्रॉब्लम 100% सॉल्व होगा। तो आई होप वीडियो जब आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए, फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अपने घर पे भी शेयर कीजिए जिनके प्रॉब्लम स्पीकर में कम साउंड आ रहा है। तो थोड़ा सा यहाँ पे आपको क्लीन करना है, हल्का सा सुई लेके इस प्रकार से इसमें कर देना, थोड़ा सा जब कर दीजिएगा हल्का सा अंदर करके इस प्रकार से वो सही हो जाएगा और 100% आपका साउंड क्लियर, जो नया जो आपका फोन था उस प्रकार से साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। तो आई होप वीडियो जब आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता है अगले नेक्स्ट में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, वंदे मातरम। आपको कोई भी और भी प्रॉब्लम्स हो फोन का तो आप कमेंट कर सकते हैं बेहिचक, ठीक है। चलिए वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ क्लॉक। मिलता है अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।